चंद्रमा ललाट पे भूतों के नाथ है, फिर भी भूत का तमस नहीं, वो आज का यथार्थ है। वैराग्य का वो अर्थ है, कण कण से परमार्थ है, आंख मूंदे बैठे मौन है, हम सबके भोलेनाथ हैं। स्वार्थ से परे है जो, परमार्थ से भरे है जो, मेरे आराध्य के आराध्य है, वो नाथों के नाथ है, वो जग के भोलेनाथ है। युद्ध विकराल हो या शत्रु ही विशाल हो, बाल उसका ना बाका हो, जिसकी रक्षा करते महाकाल हो। मन मोहक चरित्र वेशभूषा विचित्र है, जिसका कोई धरा पर नहीं उसके महादेव मित्र है। समय से पहले अस्तित्व में काल से परे है वो, निर्मल सी मुस्कान लिए चंद्रमा भाल पर धरे है वो। वैरागियों सा जीवन कोई ना विकार है, त्रिशूल लिए हाथ में कंठ में सर्प अलंकार है। वैष्णवों में श्रेष्ठ है संतों के संत हैं, स्वरूप कैसे जाने उनका, जिनका आदि है ना अंत है। हमें भी विजय चाहिए, क्योंकि शिव ने थी भांग पी, पिया तो हलाहल भी था, तुमने विष की क्यों ना मांग की। शिव और भांग का संबंध किसने है उल्लेख किया, पुराणों में तो नहीं मिला, तुम्हें किसने ये ज्ञान दिया। अरे मोह से परे है जो, उसे चिलम नहीं चाहिए, महायोगी कहलाते शिव हैं, जरा ज्ञान लेके आइए। एकमात्र वो यथार्थ हैं, वश उनका तीनों काल पे पूरा जग झूम उठता है, मेरे भोले के डमरू की ताल पे। सोम से भी सौम्य है, क्रोध में वो रुद्र है, सबसे बड़े योद्धा हर जटा में वीरभद्र है। प्रेम का वो बोध है, रावण का क्रोध है, दधीची का त्याग और दुर्वासा का रौद्र है। साधना में लीन जब तक आसन कैलाश है, आंख खुल गई जो तीसरी समझो हो चला विनाश है। पक्षपात से परे है वो, न कृत्य कोई निंदनीय, देवों के देव फिर भी दैत्यों में वंदनीय। रहते शमशान में बैठे हैं ध्यान में, मृत्यु का तांडव भी है भोले की मुस्कान में। मन में अभिमान लेके कैलाश कैसे जाओगे, स्वार्थ नहीं त्यागोगे तो शिव को न पाओगे। परमार्थ का भाव लाओ, करुणा से भर जाओगे, आदि से अंत तक शिव को ही पाओगे। प्रेम का जो रस होगा उसमें खो जाओगे, शिव से ही तो निकले हो, जाके शिव में ही समाओगे, जाके शिव के हो जाओगे।